हेलो स्टूडेंट्स, गुड आफ्टरनून। आज हम साउंड ए सीखेंगे। क्या सीखेंगे? साउंड ऑफ आ। सबसे पहले हमको ए वाले वर्ड्स दिए हैं, इनको हमको लर्न भी करना है और राइट भी करना है। सबसे पहले हमें दिया है JAR, जार। लिखते हैं JAR, जार। FAR, फार। BAR, वार। CAR, कार। ठीक है स्टूडेंट्स, और लिखते हैं JAR, जार। FAR, फर। BAR, वर। CAR, कार। यहाँ पे देखिए नीचे क्या दिया है हमको, सभी बच्चे जानते हैं ये क्या है? D। ये क्या है? A। ये क्या है? Y। DAY, डे। HAY, हे। PAY, पे। WAY, वाय। ठीक है, DAY, डे। HAY, हे। PAY, पे। WHY, वाय। ओके स्टूडेंट्स, जो हमने एक एक लाइन छोड़ी है वो आपको कंप्लीट करना है। स्टूडेंट्स, यहाँ सेकंड पेज पे देखिए, मैच द वर्ड विथ द पिक्चर्स। हमने यहाँ पे जो कंप्लीट किया था उसी के यहाँ पर मैच द कॉलम दी है। सबसे पहले दिया है BAR, बार। बार कहाँ पर है हमारा? देखिए यहाँ पे बार पे क्या दिया है, ये। तो हम यहाँ पे क्या लग कर देंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक एरो बना देंगे। ठीक है, अब आता है HY, हे कहाँ है हमारा? ये रहा। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आता है FAR, फर। फर कहाँ पर हमारा? सबसे ऊपर है, देखिए ये रहा। ठीक है, नेक्स्ट दिया है PAY, पे। पे कहाँ पर है? ये रहा। ठीक है, अब नेक्स्ट दिया है हमें CAR, कार। कार कहाँ? ये रही कार। ठीक है, WAY, वे। वे कहाँ है? कहाँ? ये रहा। ठीक है, जार। जार कहाँ है? ये देखिए ऊपर है। ठीक है, नेक्स्ट दिया है हमारा डे। डे कहाँ है? ठीक है स्टूडेंट्स, ये हमारे मैच द कॉलम कंप्लीट हो गए हैं। अब यहाँ पर हमको दिया है राइट द करेक्ट वर्ड्स, जो हम अगली वीडियो में करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, सभी बच्चे अच्छे से याद कर लेना ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में ये करेक्ट वर्ड अच्छे से फिल कर सकें। ठीक है, थैंक यू, बाय एंड टेक केयर।